बरगढ़ अबकारी विभाग को मिलिला बड़ धरणर सफलता। बरगढ़ में व्यापक मात्रा रे बेआईन कप सिरप कारबार चलिथिबा बेले आज विपुल परिमाणर कप सिरप जबत करने सह जनकू गिरफ करिछि बरगढ़ अबकारी विभाग। बरगढ़ जिला अंतर्गत गर्भणा ग्राम रे विपुल परिमाणर कप सिरप गच्छित थिबा विश्वस्त सूत्ररू खबर पाई अबकारी कमिशनर आशीष सिंह निर्देशन रे बरगढ़ अबकारी एसपी प्रदीप पट्टनायक और इंस्पेक्टर रश्मिता लाक्रा नेतृत्व में एक स्वतंत्र टीम गर्भणा ग्राम रे अतर्कित चढ़ाऊ करी 890 बोतल कप सिरप जबत करने सहित मुख्य अभियुक्त गर्भणा ग्रामर शरद चंद्र आचार्य को गिरफ करने सह एक्साइज केस नंबर 114/22/23 एनडीपीएस एक्ट रे मामला रुजु करी अभियुक्त को कोर्ट चालाण करा जाइथिबा कहिसंती अबकारी इंस्पेक्टर रश्मिता लाक्रा। एही चढ़ाऊ रे एसआई मोहन प्रधान को समेत उषावती गौड़, अशोक कुमार पटेल, मोबाइल यूनिट टीम सह बरगढ़ अबकारी विभाग सामिल थिले। रश्मिता लाक्रा, इंस्पेक्टर ऑफ एक्साइज मोबाइल यूनिट बरगढ़ रे कार्यरत अच्छी। आम आज आमर कमिशनर सर श्री आशीष कुमार सिंह एवं आम सुप्रिटेडेंट सर बरगढ़ प्रदीप कुमार पट्टनायक निर्देश क्रमे आम गर्भना ग्राम एरिया रे पेट्रोलिंग करथवा समय हठात एक विशेष सूत्र खबर पाइलु जे गर्भना ग्रामर गोटे व्यक्ति बहु मात्रा रे कप सिरप गच्छित रखिछि कहिकी ता घर को तर्क चढ़ाऊ करिबारे ता पाखरु आमे 890 गोटी कप सिरप बोतल जबत कलु। अभियुक्त का ना है शरद चंद्र आचार्य।